देखना, मैं सबको आउट कर दूंगा। तो आप लोग खेलेंगे हमारे साथ क्रिकेट। चलो शुरू करते हैं। बहुत एक्साइटेड है हम लोग क्योंकि कलर सिनेप्लेक्स जो ब्रॉडकास्टर है वो रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज ला रहा है। हम सब देखेंगे अपने लेजेंड्स को, सचिन तेंदुलकर, सहवाग को खेलते, बहुत मज़ा आएगा। सो मुझे युवराज के 6 सिक्सेस याद हैं, तो आई एम वेटिंग टू रीलिव दैट मोमेंट। आपको बताइए, आपको क्या याद है? सहवाग आई लव सहवाग एंड सचिन तेंदुलकर डेफिनेटली। तो सचिन तेंदुलकर जिनको देख देख के हम बड़े हुए हैं, मतलब अभी वापस 5 साल के बाद उनको खेलते हुए देखने का मौका मिलेगा और आप लोग भी इस मौके का आनंद उठाएं और हम भी उठाने वाले हैं। शूटिंग वूटिंग छोड़ के जाएंगे हम लोग क्रिकेट देखने। मैं बस इतना ही कहूँगा, जोड़ी सलामत रहे। युवराज ने जो सक्सेस मारे थे, हमारे मोहल्ले में कांच की खिड़कियां लगानी बंद कर दी थी लोगों ने, बस आप समझ जाइए। और हम तो अभी भी फोड़ रहे हैं।